जय जगन्नाथ नमस्कार। चलतु देखा आज रेसिपी। आज मु आपण मानक देखाइबी श्रीमंदिर रे भोग होउथिबा 56 भोग मध्यरु मु आज आपण मानक देखाइबी संकुड़ी भोग जार ना कानिका। एठी मु नेछि तेजपत्र दालचीनी गुजराती अलैच गोलमरीच जायफल लवंग चक्रफूल 2 चमच गुड़ काजू किशमिश नड़िया गुआ घी हलदी लुण आउ 2 कप बासमती चाउल। प्रेशर कुकर बसाई गैस लगाइबा। प्रेशर आमर गरम हो गलानी। एबे 2 चमच घी पकाइबा। घी आमर गरम हो गलानी। एबे सब मसला पकाई टिके भाजी देबा। मसला आमर भाजी हो गलानी। यहाँ पर नड़िया काजू किशमिश पकाई भाजीबा। एथिरे नैथिबा जायफल को गुंड करी अल्प पकाई टिके भाजी देबा एवं बतराई रखिथिबा चाउल को पकाई सबु को भल भाबरे मिसाई देबा। तापरे लुण हलदी पकाई पुणी किछि समय पई भाजीबा। चाउल आमर मसला सहित भल भाबरे मिसी गलानी। आमे एबे पानी देबा। आमे 2 कप चाउल नेथिले 2 कप चाउल पई 3 ग्लास पानी देबा। यहाँ परे आमे गुड़ देबा। चाउल मसला गुड़ को सब भल भाव में मिसाई प्रेसर लिड बंद कर देबा। 2टा सीटी मारला परे आमे गैस बंद कर देबा। देखंतु एबे हमर कानिका भोग प्रस्तुत हो गला। आमे एबे थाली उपरे कदली पत्र खंडे रखी भोग बाड़ीबा। एहाकु आम ठाकुरंक पाखरे भोग लगाइबी। आमे घरे जो भोग ठाकुर बा ठाकुराणी पाखरे लगाउछंती ताहा केवल प्रसाद, किंतु महाप्रभु जाहाको भोजन करंती से भोग को महाप्रसाद कहा जाए। यहाकू घरे थरे बनातु एवं केमिति लागिला मते कमेंट करी जणातु। जदि मो रेसिपी आपण मानको भलो लागु थाए ताहले मो वीडियो को लाइक शेयर करंतु एवं मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु। धन्यवाद।